हापुड़ की पुरानी कलेक्ट्रेट परिसर में मंगलवार को एक पक्षी घायल अवस्था में देख लोगों ने जैन समाज द्वारा संचालित पक्षियों के अस्पताल की एम्बुलेंस को सूचित किया। इसके बाद एम्बुलेंस के माध्यम से घायल पक्षी को अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया। मंगलवार को लोग पुरानी कलेक्ट्रेट स्थित परिसर में अपना कार्य कर रहे थे, तभी अचानक परिसर में एक घायल पक्षी आ गया। ऐसे में कुत्तों बंदरों के आतंक को देखते हुए लोगों ने तुरंत घायल पक्षी को पानी पिलाया और उपचार के लिए जैन अस्पताल द्वारा संचालित पक्षियों के अस्पताल से संपर्क साधा। कुछ देर में एम्बुलेंस पहुंच गई और उसने घायल पक्षी को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसका उपचार शुरू हो गया।